हाय एवरीबॉडी, मेरे चैनल मम्मा एंड शिवाय में आप लोगों का बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाली हूँ बच्चों के लिए कुछ होम रेमेडीज जिससे आप बच्चे के कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। ये होम रेमेडीज मैं अपने शिवाय के ऊपर भी ट्राई करती हूँ तो बहुत सेफ है, बट सिर्फ होम रेमेडीज के ऊपर ही मत रहिए। अगर आपको लगता है कि होम रेमेडीज आपके बच्चे के ऊपर इतना असर नहीं कर रही है तो आपको इमीडिएटली अपने डॉक्टर को दिखाना चाहिए। प्लस अगर आप अपने बच्चे के लिए डॉक्टर को दिखाने के बाद कुछ एंटीबायोटिक्स यूज कर रहे हैं तो भी आप ये होम रेमेडीज ट्राई कर सकते हैं अपने बच्चे के कोल्ड एंड कफ को ठीक करने के लिए। तो बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगी गर्म पानी देने से रिलेटेड। जनरली क्या होता है, जब कोल्ड कफ की प्रॉब्लम होती है तो आपके बच्चे का जो गला होता है वो ड्राई हो जाता है। तो बोला जाता है कि आप अपने बच्चे को ज्यादा से ज्यादा लिक्विड ऑफर कीजिए, बट अगर आप लिक्विड में पानी दे रहे हैं, बच्चे को कंसीडर कर रहे हैं एंड आपने ठंडा पानी दे दिया तो क्या होगा कि कोल्ड कफ और ज्यादा बढ़ जाता है। इसलिए बोला जाता है कि आपको जब भी अपने बच्चे को पानी देना है या आप खुद भी पानी पी रहे हैं तो थोड़ा गुनगुना पानी लीजिए एंड उससे क्या होगा, आपका जो गला है वो भी हाइड्रेट रहेगा एंड आपके जो कोल्ड कफ की प्रॉब्लम है वो और ज्यादा सीवियर नहीं होगी। तो आप वार्म वाटर यूज कर सकते हैं। नंबर पे मैं बताऊंगी गागल से रिलेटेड बात। तो अगर आपका बच्चा बड़ा है, गरारे कर सकता है, तो आप अपने बच्चे को दिन में 2 से 3 बार गरारे कराइए। जनरली क्या होता है, कोल्ड कफ के साथ देखा जाता है कि बच्चे को टोन्सिल्स की प्रॉब्लम बहुत जल्दी हो जाती है। तो आप गर्म पानी लीजिए, उसमें थोड़ा सा नमक डालिए एंड बच्चे को उसके गरारे कराइए। आपके बच्चे को गले में बहुत ज्यादा इंस्टेंट आराम मिलेगा एंड ये कोल्ड कफ की बहुत ही अच्छी होम रेमेडी है जो कि बहुत इजीली आप अपने बच्चे के साथ कर सकते हैं एंड आपके बच्चे को बहुत रिलीफ मिलता है। नेक्स्ट मैं बात करूंगी हनी देने से रिलेटेड। तो जनरली क्या होता है, कोल्ड कफ में बोला जाता है हनी बहुत ही अच्छा होता है। आप हनी को जिंजर के साथ मिक्स कर सकते हैं। आपको क्या करना है, हनी लेना है एंड उसमें आपको जिंजर का थोड़ा सा जो लिक्विड होता है वो लेना है एंड उसको मिक्स करके आप अपने बच्चे को पिला दीजिए। कोल्ड एंड कफ पे बहुत ही आराम मिलता है। इसी तरह से आप हनी यूज कर सकते हैं काली मिर्च के साथ। अगर आपका बच्चा 1 साल से छोटा है तो मैं नहीं बोलूंगी कि आप अपने बच्चे को काली मिर्च दीजिए, बट अगर आपका बच्चा 1 साल से ऊपर है तो आप अपने बच्चे को काली मिर्च एंड हनी मिलाकर दे सकते हैं एंड उसको कोल्ड कफ में बहुत ही राहत मिलती है। अगर बच्चे को स्पेशली बहुत ज्यादा खांसी है तो वो ठीक हो जाती है। नेक्स्ट जो मैं बात करने वाली हूँ वो है काढ़े से रिलेटेड। तो आप अपने बच्चे को तुलसी अदरक का काढ़ा दे सकते हैं एंड तुलसी अदरक के काढ़े में बहुत सारी चीजें मिला सकते हैं बेस्ड अपॉन योर बेबीज एज एंड रिक्वायरमेंट। कितनी खांसी है, कितनी सर्दी है, उसके बेस पे तो आप तुलसी अदरक के काढ़े में लौंग मिला सकते हैं, काली मिर्च मिला सकते हैं एंड उसके साथ आप थोड़ा सा इसके साथ हनी मिला लीजिए, थोड़ा सा गुड़ मिला लीजिए, बच्चे को दीजिए। कोल्ड एंड कफ के लिए बहुत ही अच्छा है। मैं तो कोल्ड एंड कफ अगर नहीं है शिवाय को तो भी थोड़े थोड़े इंटरवल पे ये काढ़ा दे देती हूँ एंड बहुत ही अच्छा वर्क करता है एंड बच्चे को कोल्ड कफ अगर है तो वो ठीक हो जाता है, बट अगर बच्चे को कोल्ड कफ नहीं है तो वो उसको प्रोटेक्ट करता है, बहुत ही अच्छा होता है। तो आप काढ़ा जरूर यूज करिए अगर आपके बच्चे को कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम है तो रेमेडी है वो है पान के पत्ते से रिलेटेड। जनरली क्या होता है कि जब जैसे मैं अपने बचपन की बात बताती हूँ तो ये होम रेमेडी मेरी मम्मी मेरे ऊपर ट्राई करती थी, क्योंकि मैं बचपन में बहुत ज्यादा बीमार रहती थी, मुझे निमोनिया बहुत जल्दी होता था। तो ये रेसिपी, ये होम रेमेडी मुझे मेरे पापा ने बताई है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आपको क्या करना है, पान का पत्ता लेना है। पान का पत्ता आपके नियर बाय शॉप में, पान वाली जो शॉप्स होती हैं उसमें बहुत इजीली अवेलेबल होता है। तो आप एक पान का पत्ता ले लीजिए। अब आपके पान के पत्ते की जो फ्रंट साइड होती है आपको उस पर लगाना है सरसों का तेल। सरसों का तेल लगाने के बाद अब इस पत्ते को आपको तवे के ऊपर रख के थोड़ा सेकना है। जिस साइड आपने सरसों का तेल लगाया उस साइड से अब आप अपने तवे को रखिए बिल्कुल लो फ्लेम पे एंड पान के पत्ते को सेकिए जब तक कि उसका थोड़ा सा कलर चेंज ना हो जाए। अब ये जो पान का पत्ता सिक गया है इसको हल्का गुनगुना होने तक ठंडा कीजिए एंड इस पान के पत्ते को आप अपने बच्चे की छाती पर रख दीजिए। ये आपको जब बच्चा सोने वाला है उस टाइम पे करना है एंड रात भर बच्चे को सुला दीजिए छाती पर वो पान का पत्ता लगे होने के बाद।
आप नेक्स्ट डे देखेंगे कि आपके बच्चे को बहुत इंस्टेंट रिलीफ मिलता है। अगर आपके बच्चे को निमोनिया है, आप ये जरूर ट्राई कीजिए। ये बहुत ही बेस्ट मैं बोलूंगी होम रेमेडी है एंड 100% वर्क करती है। तो ये पान के पत्ते की रेसिपी आप खुद भी ट्राई कीजिए। अगर आपके पास कोई और बच्चा ऐसा है जिसको इस तरह की प्रॉब्लम है, आप उससे भी शेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट रेमेडी है वो है लहसुन अजवाइन की पोटली बनाने से रिलेटेड। तो क्या होता है, जब बच्चे को कोल्ड एंड कफ होता है, सबसे ज्यादा जो मेन चैलेंज आता है वो आता है बच्चे को सोने में बहुत दिक्कत होती है, क्योंकि नाक बंद है एंड नाक बंद होने की वजह से वो सो नहीं पाता। तो मैंने आपको बताया था कि आप बच्चे को साइड पोजीशन से सुलाइए, बट उससे क्या होता है, उसकी एक नाक खुलेगी एंड जब वो दोबारा करवट लेगा तो आप देखेंगे कि बच्चा फिर उठ जाता है। तो इसके सोल्यूशन के लिए है अजवाइन एंड लहसुन की पोटली। आपको क्या करना है, लहसुन लेना है एंड थोड़ी सी अजवाइन लेनी है, उसको हल्का सा तवे पे फ्राई कर लीजिए, जिसमें से बहुत सुंदर सी धीमी धीमी सी जब स्मेल आने लगती है तब उसको बंद कर दीजिए। आपको जलाना नहीं है, ना अजवाइन जलानी है ना लहसुन जलाना है। थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने के बाद तवा बंद कर दीजिए। अब वो जो सोल्यूशन बना है लहसुन और अजवाइन का, उसको एक साफ कपड़े में बांध लीजिए। बच्चे का रुमाल ले लीजिए या कोई और साफ कपड़ा ले लीजिए, उसमें बांध के उसकी पोटली बना लीजिए। जब आपका बच्चा सोएगा तो वो पोटली आपको उसके सिराने रखनी है एंड सिराना रखने के बाद बच्चे को सुलाना है। आप देखेंगे बच्चा सारी रात बहुत आराम से सोता है। ये रेसिपी, ये होम रेमेडी मैं शिवाय पे 2 बार ट्राई कर चुकी हूँ एंड 100% वर्क करती है। ये पोटली आप 2 दिन यूज करिए। अगर आपके बच्चे को फिर भी प्रॉब्लम है तो नई पोटली बनाइए। सेम आपको लहसुन लेना है एंड अजवाइन लेनी है, उसको भूनना है एंड भूनने के बाद उसकी पोटली बनानी है। जब बच्चा सोएगा तो आप उसको उसकी सिराने रख दीजिए एंड बच्चे को बहुत इंस्टेंट आराम मिलता है, बच्चा इजीली सोता है। नेक्स्ट आप अपने बच्चे को सूप दे सकते हैं। जनरली कोल्ड एंड कफ की वजह से ऑलरेडी आपके बच्चे का गला ड्राई हो जाता है, तो आप अपने बच्चे को कुछ भी गर्म चीज पिलाएंगे तो बच्चे को गले में बहुत आराम मिलता है। तो सूप एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। आपके सीजनल वेजिटेबल्स लीजिए एंड उसका सूप बना के आप अपने बच्चे को दीजिए। कोल्ड कफ में भी इफेक्टिव होता है, क्योंकि आप उसमें थोड़ा लहसुन डाल दीजिए, अदरक डाल दीजिए, तो उससे कोल्ड कफ भी क्योर हो जाता है, प्लस गले को गरम गरम कुछ मिलता है, तो वो भी बहुत इफेक्टिव होता है। तो आप अपने बच्चे के लिए सूप ट्राई कर सकते हैं। नेक्स्ट मैं बात करूंगी हल्दी के दूध की। तो जब भी आप अपने बच्चे को दूध ऑफर कर रहे हैं, स्पेशली नाइट टाइम पे, तो आप उसमें थोड़ी सी हल्दी मिला दीजिए। हल्दी में बहुत सारी एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज होती हैं जो बच्चे के कोल्ड एंड कफ को क्योर करता है, ठीक करता है। तो आप हल्दी वाला दूध बच्चे को पिला के सुलाइए एंड आप देखेंगे बच्चे का कोल्ड एंड कफ ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट आप अपने बच्चे को बेसन का हलवा दे सकते हैं। बेसन का हलवा बहुत ही सही रहता है विंटर्स में बच्चों के लिए। एंड अगर आपके बच्चे को कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम है तो आप बेसन का हलवा दीजिए। बेसन के हलवे में क्या होता है, आपने घी मिलाया है एंड आप बेसन डालो, बेसन गर्म होता है। सर्दियों में तो स्पेशली रिकमेंड किया जाता है कि अपने बच्चे को बेसन खिलाइए। तो बेसन का हलवा एक गुड चॉइस है अगर आप अपने बच्चे के लिए कुछ होम रेमेडीज देख रहे हैं उसका कोल्ड कफ ठीक करने के लिए। नेक्स्ट आप बच्चे को गुड़ दीजिए। अगर आपका बच्चा 1 साल से ऊपर है, बल्कि मैं तो बोलूंगी 6 महीने से अगर आपका बच्चा ऊपर है तो आप अपने बच्चे को गुड़ दीजिए। अगर छोटा बच्चा है तो कम क्वांटिटी में दीजिए। अगर 1 साल से ऊपर हो गया तो थोड़ी क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हैं। एंड गुड़ स्पेशली सर्दी के लिए होता है, बहुत ही अच्छा होता है बच्चे को गर्मी प्रदान करने के लिए। तो क्या होता है, आपका बच्चे को सर्दी इसीलिए लगती है क्योंकि ठंड लग गई है उसको, तो आप उसको गुड़ खिलाइए। रेगुलर बेसिस पे आप उसे गुड़ खिलाएंगे तो आपका बच्चा कम बीमार पड़ेगा एंड अगर उसको ऑलरेडी कोल्ड एंड कफ है वो ठीक हो जाएगा। लास्ट बोलूंगी कि बच्चों को आप थोड़ा कोशिश कीजिए कि बच्चे को सुलाते टाइम आप उसके सर के नीचे तकिया रख दीजिए। उससे क्या होता है कि बच्चा अगर फ्लैट पोजीशन पे सोता है तो बच्चे को सांस नहीं आता प्रॉपर्ली एंड कोल्ड कफ में बहुत दिक्कत होती है। तो आप अपने बच्चे का सर थोड़ा सा ऊपर रखिए उसकी पूरी बॉडी से। तो आप एक पिलो यूज कर सकते हैं एंड पिलो यूज करने के बाद आप अपने बच्चे को सुलाइए। तो उससे क्या होगा, उसकी जो नाक है वो प्रॉपर्ली बंद नहीं होगी एंड उसको रिलीफ मिलेगा। तो ये थी कुछ होम रेमेडीज जो मैं अपने बच्चे पे ट्राई करती हूँ।
जब उसको कुछ कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम होती है। एंड अगर आपके बच्चे को भी कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम है तो ये होम रेमेडीज आप अपने बच्चे के ऊपर ट्राई कर सकते हैं। अगर आपके आसपास कोई ऐसा बच्चा है जो कोल्ड कफ से प्रॉब्लम में है तो आप उसके साथ भी ये सारे टिप्स शेयर कर सकते हैं। होपफुली आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि नेक्स्ट टाइम मैं कोई नई वीडियो डालूं तो आप सबसे पहले देख सकें। आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं जहां पर मैं अपने आंशिवाय से रिलेटेड पर्सनल अपडेट्स डालती हूँ। तो उसका लिंक मैं आपके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।